नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल इंडिया आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल की सच्ची खबरों में। यहाँ पे ये वीडियो मेनका गांधी जी के लिए हमने खास करके बनाया है। ध्यान दे करके इसमें ये बातें रखी गई हैं जो हमारी आंगनबाड़ी बहनें और आशा बहनें हैं। खासकर दो समस्याएं बहुत ज़्यादा समाज में इन लोगों की बढ़ती जा रही हैं। जैसे कि आप लोगों को बता दूं, अभी पोलियो का भी कार्य 7 जो अप्रैल से चालू होना है और साथ ही साथ जो बीएलओ का कार्य भी आंगनबाड़ी बहनों को दिया गया है। तो कैसे एक समय में दो कार्य वो करें? ये तमाम चीज़ें उनकी समस्याएं हैं जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं। इसी चीज़ को लेकर के हम अपनी बहनों की आवाज़ को माननीय मेनका गांधी जी के कानों तक जाए। आप लोगों से यही उम्मीद करते हैं कि आप लोग वीडियो को दोस्तों शेयर जरूर करेंगे और उनके पास तक ये आवाज़ जाएगी। आप ये पैसे तो जो मंत्री जी हैं हमारी मेनका गांधी जी बाल विकास पुष्टाहार सेवा की, तो पैसे बढ़ाने के लिए इन्होंने एक बार क्या कह दिया था कि जब बढ़ाने की बात आई थी तो बोला था कि आंगनबाड़ी बहनें चोर हैं जो पुष्टाहार जो दूसरों का चुरा के खाती हैं। उनका ये कहना था, जिसके लिए उनको उनके किए का जो फल था वो बहनों ने भी बखूबी दिया। इतने ज़्यादा कमेंट आए थे उस बात को लेकर के इन्हीं के, और इनकी जो चर्चाओं में हमेशा रहती हैं क्योंकि कभी इनके मुंह से जो है आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक महिला होकर के महिला के दर्द को नहीं समझती हैं। तो इस वजह से ये वीडियो खास इन्हीं के लिए हमने बनाया और ये आवाज़ उन तक पहुंचाने का मैं प्रयास कर रहा हूँ। आशा बहनों की क्या परेशानियां हैं अभी हम आपको बताते हैं। आशा बहनों की जो महामंत्री जी हैं वो हमारे साथ जुड़ी हैं, उनका मैसेज हमारे पास लगा हुआ था, उनके मैसेज की आवाज़ भी उठाई जाएगी। यहाँ पे बायोमेट्रिक को लेकर के जो अन्य सुविधाएं थी, जैसे बायोमेट्रिक की जो सुविधा अगर स्टार्ट कर दी जाएगी तो वो इटावा वगैरह में अभी होने को है। दरअसल सभी जितने भी जिले वहाँ पे जो निदेशालय से इस तरह से ये भेजा जा चुका है कि अगर आप लोगों की ये समस्याएं होंगी, अगर वहाँ पे बायोमेट्रिक की सुविधा उपलब्ध होगी अगर आपके प्राथमिक विद्यालय में, तो उसमें आप लोगों को भी वहाँ पे बायोमेट्रिक करना पड़ेगा। उसमें करना क्या होगा और उससे फ़र्क क्या पड़ेगा, सब कुछ हम इसी वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक मैसेज की आवाज़ मैंने उठाई है जो हमारी, तो वो हमारी जो बहन है उनका मैसेज लगा हुआ है। आशा बहन है और वो महामंत्री हैं आशा बहनों के संगठन से। उनका कहना है, बहुत बहुत धन्यवाद सुधांशु पटेल जी, मैं आशा संघ की प्रदेश महामंत्री हूँ विजेता सिंह और नाम है मेरा, और आपने हमारे एसएमएस जो सबके सामने रखा, जिस आशा बहू जो आंगनबाड़ी बहनों के बल पर जो है पोलियो मुक्त हो गया भारत, आज उन्हीं बहनों का ये हाल है कि वो अपनी जो है मेहनत का जो फल जो परिश्रम है उसके लिए मानदेय पाने के लिए वो दिन रात संघर्ष उनको करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे आपको एक बात बता दूं, सिर्फ और सिर्फ आशा बहनें और ये हमारी एनएम वगैरह होती हैं बहनें, और उसमें जुड़ करके आंगनबाड़ी बहनें, सभी बहनें ये मिलकर के जो संयुक्त रूप से जो पल्स पोलियो अभियान था, इतना बड़ा अभियान सरकार का, देश के हर कोने से पोलियो मुक्त हो चुका है भारत, अब इतने बड़ी योजना को सफल बनाया है। और तो और आपको बता दूं, आशा बहनें वो बहनें हैं जो रात को भी ड्यूटी करती हैं एक सैनिक की तरह। जब भी कभी डिलीवरी का समय आता है तो तब भी वो जाती है। तो हर तरह, जबकि रात का जो समय होता है उस समय पर बहुत से लोग नाइट ड्यूटी वगैरह करना भी नहीं चाहते, लेकिन उनकी मजबूरी होती है और उनको जाना पड़ता है, फिर भी सरकार कुछ नहीं करती है। सैनिक का एक कार्य होता है कि वो रात भर जगता है, सैनिक सीमा पर वो सुरक्षा करता है। वैसे हमारी भी बहनें हैं, लेकिन सरकार इनके लिए क्या करती है? मेनका गांधी जी जो इन्होंने कह दिया था कि बहनें हैं ये दूसरों का चुरा करके खाती हैं, ये चोर हैं, वो तमाम चीज़ें उन्होंने कही थी एक बार, और वो आपके लिए वीडियो भी आया था। दरअसल बता दूं और इन बहन का क्या कहना है, यहाँ पे उनका कहना है कि पोलियो मुक्त हो गया है भारत और आज उन्हीं बहनों की ये हालत है। अब मैंने आप लोगों को बताई, और उनका आगे क्या कहना है, दरअसल यहाँ तक हो गया था कि पाने के लिए, अपना मानदेय पाने के लिए दिन रात संघर्ष करना पड़ रहा है। और माननीय जो सीएम सर हैं, जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी उत्तर प्रदेश में, वो कहते हैं हम सभी बहनों चाहे आशा हो या आंगनबाड़ी हो जो बहुत उम्मीद लगाए थे, और यही सोचकर हमने अपना योगदान यानी मतदान भी बीजेपी की योगी जी को ही दिया था। और संत व्यक्ति हैं, नारी का जो है महिमा को जानते हैं, और वो नारायण दुर्गा शक्ति की स्वरूप हैं। दरअसल यहाँ पे बातें हैं कुछ ऐसी जो 9 दिन जो नवरात्र होते हैं अभी चल भी रहे हैं, तो नवरात्र रखकर लोग साधना करते हैं, इसके लिए हर कोई रखता है। हमारे मोदी जी भी नवरात्र रहते हैं, लेकिन इन बहनों के लिए आज वो नवरात्र रहते हैं। और क्या फिर इनके लिए ये भी तो एक बहनें हैं, इनकी दशा को क्यों नहीं देखा जाता है? फिर चाहे कोई भी सरकार हो, कोई भी पार्टी हो, कोई भी व्यक्ति हो, नवरात्र रहता है, सब कुछ करता है, लेकिन इन बहनों की तरफ ध्यान क्यों नहीं जाता है? यहाँ पे लोग साधना करते हैं, वही नारी आशा और आंगनबाड़ी हैं, और जिनको अपने जो है मेहनत की जो है मजदूरी पाने के लिए भी बार बार जो है धरना प्रदर्शन करना पड़ता है। और कहने को तो हम आज़ाद भारत की नागरिक हैं, और लेकिन अपने ही जो देश में अपने ही सरकार से हम शोषण का शिकार हो रहे हैं, ये उनकी आवाज़ है। और भी इनका कुछ थोड़ा बहुत मैसेज लगा हुआ है, वो भी आपके सामने रखते हैं। दरअसल उन्होंने जो भी बातें लिखी बहुत अच्छा लिखा है, बहुत सोच समझ करके लिखा है। और यहाँ पे उनका कहना है
और जो ये रात को भी ड्यूटी देती हैं, और ड्यूटी एक सेना बल की होती है, और रात की जो आपको मैंने बताई। दूसरी आशा बहुओं की जो घर से 10-15 किलोमीटर दूर जो है आपका वहाँ पे जाती हैं और बच्चों वगैरह को लेकर के, और ये सब चीज़ें उनके साथ होती रहती हैं। तो ये उनकी समस्याएं थी। और यहाँ पे आपको बता दूं, उन्होंने ये भी कहा है कि भूल गई हूँ मैसेज वगैरह में अपनी बहुत सी बातें बताने को, वीडियो और मैसेज भी इनका लंबा हो रहा है, लेकिन लिखते वक्त शब्द जो मिस्टेक हो जाते हैं भाई, हम लिखते कुछ हैं और लिख कुछ जाता है। ये केंद्र वगैरह आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आंगनबाड़ी बहनों के, और यहाँ पे ये मतदान को लेकर के जागरूकता देती हुई हमारी कुछ बहनें। दरअसल ये कहाँ से हैं, आइए आपको हम दिखाते हैं। आंगनबाड़ी केंद्र करुआ जो मतदाता जागरूकता और पोषाहार वितरण बचपन दिवस मनाते हुए हमारी बहनें मीनाक्षी खरे जी हैं, उनकी वहाँ के ये केंद्रों की ये फोटो वगैरह आपको दिखाई गई। और यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा, मतदाता को लेकर के हो या कोई भी योजना हो, सरकार कुछ भी लाती है, बहनें अपना पूरा का पूरा योगदान देती हैं, और इतनी मेहनत करके वो दिन रात एक करती हैं। बायोमेट्रिक की सुविधा जो लगेगी उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, अभी हम वो भी आपको बताने वाले हैं। दरअसल उससे पहले आप लोगों को एक और ये मैसेज लगा हुआ है, जो ये हमारी मिथिलेश जिला अध्यक्ष हैं गाजियाबाद से दीदी, तो उनका कहना क्या है, उन्होंने एक ये लेटर डाला है, उसमें बताया ये जा रहा है, ये जो लेटर है दरअसल इसमें बताया जा रहा है, सबने निवेदन है कि 7/11/2017 से पल्स पोलियो अभियान शुरू हो रहा है, जबकि सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों की ड्यूटी बीएलओ पहचान पत्र और मतदाता पर्ची वितरण करने में लगी है। एक साथ दो जो ड्यूटी है कैसे हो सकती हैं? आप हमसे अनुरोध है कि मतदाता के बाद पल्स पोलियो अभियान शुरू करने की कृपा करें। ये उन्होंने लिखा था पल्स पोलियो के संबंध में जिला अधिकारी गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के लिए विषय वगैरह उनका, और उनके लिए यहाँ पे लिखा गया था उत्तर प्रदेश आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ की तरफ से। दरअसल उस पर बहनों के हस्ताक्षर भी हैं, और बहुत सी बहनें कल्पना दीदी हैं, कौशल हैं, और बहुत सी बहनें मिथिलेश सिंह जी हैं। और ये उस पर बहन का क्या कहना है, दरअसल वो आपको हम बताते हैं, जो जानकारी उनके माध्यम से निकल के आती है। उनका कहना है कि जिले की सभी सम्मानित बहनों को सूचित किया जाता है कि 7/4/2019 को पोलियो बूथ लगाकर आप लोग पहचान पत्र और पर्ची वितरण कर कार्य करेंगी। पल्स पोलियो हाउस टू हाउस जो है 12/4/19 पल्स पोलियो का जो कार्यक्रम है, उनका कहना है कि 12/4/19 से शुरू करना। अगर कोई डायरेक्टर दबाव में पल्स पोलियो करवाए, बिल्कुल नहीं करना। डीएम मैडम और अपनी जो डीपीओ मैडम है, गाजियाबाद के लिए मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ, बाकी के जो जिले हैं या ब्लॉक हैं वहाँ की बात ये नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ गाजियाबाद की है। मैंने पहले ही बता दिया आपका, गाजियाबाद से मिथिलेश सिंह जी हैं, तो उनका ये कहना है। तो वहाँ पे आप बहनें अपना बीएलओ का कार्य पहले कर सकती हैं, और अपना पोलियो का उनका कहना है कि वो 12 के बाद में शुरू कर सकती है। अगर डायरेक्टर जी का कोई दबाव बनता है, कुछ भी बनता है, तो उसके लिए भी उन्होंने अपने वहाँ की जो मैडम है डीएम वगैरह, और साथ ही में उनका कहना है कि डीपीओ मैडम से भी उनकी बात हो गई है। लोग अब आप लोग डरना नहीं, 7/4/2019 में बूथ और 12/4/2019 में हाउस टू हाउस करना, अपने नंबर पर मतदाता पर्ची वितरण करना। और मैडम जी जो है डीपीओ मैडम जी के आदेश हैं, ये डीएम और मैडम जी के दोनों लोगों के आदेश हैं, जनहित में जारी हैं आदेश, मिथिलेश सिंह जी हैं, और ये उनका नंबर वगैरह आप लोगों ने देखा। ये आवाज़ गाजियाबाद की बहनों के लिए खास करके। और दूसरी बात, ये जो सोच के लोग अभी भी हैं हमारे समाज में, जो अंधविश्वास में लिप्त हुए हैं। दरअसल एक गाय देखी, 3 बच्चे वहाँ पे दिखा दिया गया, फोटो डाल दी गई, बताया जा रहा गाय के 3 बच्चे हुए हैं। और 3 बच्चे हों या 4 बच्चे हों, क्या इससे अगर फोटो शेयर करने से क्या कुछ अच्छा हो जाएगा? इसमें लिखा 11 लोगों को भेजें और उनको कल सुबह तक अच्छी खबर मिलेगी। भाई ऐसे हमारा देश विकास नहीं कर सकता। ऐसे जब तक चलता रहेगा तब तक ये नहीं होगा कि आप जागरूक हो चुके हैं, आप कुछ भी नहीं जानते, आप इतना नहीं जानते क्या सही है, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा हमारे लिए। क्या ये आवाज़ आप शेयर करने से किसी की आवाज़ शेयर होगी तो किसी का कुछ अच्छा होगा? कुछ अच्छा नहीं होगा। काम और मेहनत फल उसी का मिलता है इस संसार में, बाकी सब बेकार है। कि आप फोटो शेयर कर देंगे ये तो इसका असर दिखने को मिले, फोटो इसको शेयर करने से असर नहीं मिलेगा। अगर किसी के साथ अन्याय होता है उसको अगर आप शेयर करते हैं तो जरूर उस पर ऊपर कार्रवाई होगी, तो कुछ ना कुछ होगा। अब यहाँ पे बताया जा रहा है उनको कल सुबह तक अच्छी खबर मिलेगी। चलिए, हमने तो लाखों बहनों के सामने इस खबर को रख दिया है, अब देखते हैं सुबह तक अच्छी खबर क्या आती है कि हमारी बहनों का मानदेय 18,000 हो जाता है। चलो 18,000 की दूर की बात, कि सरकार कम से कम अपना रवैया ही दिखाए बहनों के हित के लिए कि हम उनका मानदेय कुछ करेंगे, कुछ अच्छा सुनने में तो आए। कुछ भी तो नहीं आ रहा है। बहनों का मानदेय, दरअसल मानदेय को लेकर के हर बहन परेशान है। अभी 1 से 4 पर बैंक का बोझ ज्यादा रहता, मैंने बताया, बार बार बताया, लेकिन लोगों का अभी भी विश्वास नहीं है। निदेशालय में बोला गया कि मानदेय जो है हमने डाल दिया है, अब कैसे करें, क्या करें? इसके लिए आप लड़ाई तो कर नहीं सकते उनसे कि भैया आचार संहिता चल रही है, कुछ कर भी नहीं सकते, ना धरना हो सकता है, सिर्फ गुहार लग सकती है। यही काम एक हो सकता है अभी के समय में। तो इतना प्रयास हर किसी बहन कर रही है। हमारी सैमा बहन ने भी इतनी बार जानकारी दे करके बताया कि निदेशालय से पैसा डल चुका है, अब आने वाले समय में जल्द ही आपके खातों में आ जाना चाहिए। अभी 4 दिन का जो बीच में जो समय गया, ये बैंकों पर बोझ का काम ज़्यादा था। यहाँ पे एक और आवाज़ बहुत तेज़ी के साथ उठी है, वो किसकी है? दरअसल वो
दिल्ली की बहनें लग रही हैं। आपको मैं बता दूं ये, क्योंकि हमारे द्वारा जो जानकारी निकल के आती है, ये बहन, इनको मैंने जो दिल्ली के धरने हुए थे उनमें हमने देखा था, और काफ़ी तेजी के साथ वो आवाज़ लगाती हैं। और बहनों के लिए, दिल्ली की बहनों के लिए एक बार उन्होंने सिद्ध करके दिखाया था कि वो बहनों के साथ में है और बहनों को कुछ जीत करके दिखाया था। दरअसल वहाँ पे मानदेय बढ़ा था दिल्ली में, इस बात को लेकर के उनका कहना है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने शपथ ले ली है, चुनाव तक मोदी जो मीडिया के टीवी चैनलों का करेंगे बहिष्कार, देखेंगे वीडियो और देखेंगे वीडियो, यानी कि ये जो इनका बनाया हुआ है। और दरअसल उनका क्या कहना क्या है कि मोदी मीडिया आज की बिक चुकी है, इसमें कोई कहने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। एक आध चैनल होंगे जिनको छोड़ करके बाकी सब बिके हुए हैं। कारण ये है कि जो समस्याएं उनको दिखानी चाहिए वो कभी दिखाते नहीं, मुद्दे वो ऐसे दिखाते हैं जिससे हमारा देश तनाव में आए, लोगों को भड़काने का और ये सब करने का उनका काम रोज का चलता रहता है। आंगनबाड़ी की समस्या एक जगह नहीं है, हर देश में है, यानी कि पूरे देश में है। फिर भी यहाँ पे उनकी आवाज़ को ये चैनल वाले क्यों नहीं दिखाते? इतने बड़े बड़े चैनल वाले पड़े हैं, कहते हैं हम सच्ची खबरें हैं, हम रात भर चलाते हैं, सभी देश का नंबर 1 चैनल। अगर देश का नंबर 1 चैनल है तो ये छोटे छोटे वर्गों की समस्याओं को आप क्यों नहीं दिखाते हैं? प्राथमिकता यही बनती है कि सरकारें सत्ता में आती हैं, जो वादे करती हैं आप उनको पूरा कराने के लिए कम से कम इनका सहयोग करें। धरने बहनें करती हैं तो उनकी आवाज़ तक नहीं उठाते हैं ये मीडिया वाले। इसी बात को लेकर के वो बहनें ये यहाँ पे वीडियो उन्होंने डाला। दिल्ली के जो बवाना में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी का खुलकर समर्थन करने वाले टीवी चैनलों का बहिष्कार करने का संकल्प लिया है। दरअसल जो खुद खुलकर के भाजपा का जो समर्थन करते हैं उनका बहिष्कार है। हम ये नहीं कहते कि कोई पार्टी गलत है या सही है, हम ये कहते हैं पार्टियों को चाहिए कि जो वादे करती है उनको पूरा करें ताकि जनता का भरोसा कभी ना टूटे। आंगनबाड़ी कार्यकर्तियोयों का कहना है कि मीडिया एक वर्ग पूरी तरह से जो निष्पक्ष होने का दावा तो करती है, लेकिन देश में चल रहे वास्तविक मुद्दों पर चर्चा न करके सत्तारूढ़ दल का गुणगान करती है। जो कुछ न्यूज चैनलों का नाम लेते हुए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने प्रतिज्ञा लेते हुए कहा कि हम आंगनबाड़ी बहनें रिपब्लिक टीवी, आज तक, इंडिया टीवी जैसे न्यूज चैनलों को चुनाव से पहले सत्तारूढ़ भाजपा और आरएसएस की दिशा में काम कर रही, उनका बहिष्कार करने की शपथ लेती हूं। तो ये उन बहन की आवाज़ थी जो आपको अपने चैनल के माध्यम से लगाई गई। दरअसल ये हमारे मिश्रा जी हैं, अमरेंद्र मिश्रा जी, उनका यहाँ पे मैसेज लगा हुआ था, उनके वहाँ पे ये कार्यक्रम वगैरह आंगनबाड़ी बहनों ने किया। आंगनबाड़ी केंद्र जो है दुमारी जो बताया जा रहा है विष्णुपुर और कुशीनगर की है आंगनबाड़ी। वीना मिश्रा टीकाकरण करते हुए, पुष्टाहार जो वितरण करते हुए वहाँ पे। तो ये फोटो वगैरह आप लोगों के लिए, उन वहाँ की बहनों के लिए, और टीकाकरण वगैरह का कार्यक्रम और वहाँ पे पोषाहार का वितरण, ये दोनों कार्यक्रम उनके द्वारा वहाँ पे किए गए। दरअसल एक और मैसेज लगा है, उनका क्या कहना है, आप इतनी अच्छी जानकारी देते हैं कि हम लोगों को लगता है, हमारे जितेंद्र भाई जी, कि वीडियो छोटा है और पता नहीं चलता, और कि वीडियो इतनी जल्दी कैसे समाप्त हो गया। हम इतना बड़ा भी वीडियो बनाते हैं तब भी लोगों को पसंद आता है। कारण क्या होता है, यहाँ पे सच्चाई दिखाई जाती है। हर जगह से हर वर्ग की समस्या को हम डेली उठाते हैं, कि जरूरी नहीं है मैंने एक वीडियो में बोल दिया फिर वो आवाज़ सरकार के कानों तक जाए। हम रोज उठाने का प्रयास क्यों करते हैं, वही बार वही बातें दोहराते हैं, हमारी बहनों के साथ में गलत हो रहा है, सरकार नहीं सुन रही है। क्योंकि कभी ना कभी कोई ना कोई जाएगा, तो एक ही तो वीडियो जाएगा। कोई सरकार देखेगी तो पूरे हमारे चैनल के वीडियो उठा करके नहीं देखेगी, वो किसी को एक वीडियो पसंद आ गया तो वो वीडियो शेयर करेगा, जरूरी नहीं वो वीडियो सरकार के पास तक पहुंच ही जाए। तो उनका और भी कहना है, जो वीडियो उन लोगों को लंबा लगता है जिनको जानकारी से कोई मतलब नहीं होता है या उनको समझ ही नहीं आता है। बात ये भी समझने वाली है। और आपको बता दूं यहाँ पे और भी जो मैसेज लगे हैं, और उनका जो क्या कहना है हमारी बहनों का, यहाँ पे शिव बच्चन जी, उनका कहना है सबसे लास्ट में आंगनबाड़ी की ही जो बायोमेट्रिक होगी और वो खूब एब्सेंट होंगी, क्योंकि पहले मास्टर साहब के लिए ये हाफ एन आवर काम है। और आपको बता दूं बायोमेट्रिक को लेकर के दरअसल मैसेज आए हैं कुछ और यहाँ पे हमारी एक बहन है, उनका क्या कहना है, दरअसल लखीमपुर खीरी से बहन है, और इनके द्वारा ही दरअसल गलत एक न्यूज़ हम तक पहुँच गई थी। वो थी आप लोगों के 2017 के कटे मानदेय को लेकर के मैंने वीडियो डाला था, जिसमें बहन ने कह दिया था कि हाँ वहाँ पे उनके द्वारा कुछ बहनों का आ गया, गलती हो जाती है। दरअसल उनसे भी किसी न किसी बहन ने मजाक कर दिया था। अप्रैल चल ही रहा था, दरअसल 1 या 2 अप्रैल की ही वो खबर थी। तो वहाँ पे एक तरह से अप्रैल फूल बनते हुए सब के सब लोग। और यहाँ पे सुधांशु जी, उनका क्या कहना है, बायोमेट्रिक के सिस्टम बेस्ट हैं, हमें बड़ी खुशी है, कम से कम इसे अच्छा रिजल्ट होगा, ये सिस्टम बहुत अच्छा है, गुड जॉब सुधांशु जी। मैं सभी आंगनबाड़ी से और मेरा अनुरोध है कि अगर ये सिस्टम होता तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि ये वही बहनें हैं जिनको अच्छा लगेगा, जो अपना कार्य और समय हमेशा ओके रखती हैं और समय से ड्यूटी जाती हैं। दरअसल जो समय पर टाइम पर कभी केंद्र नहीं खोलेगा उसको ये चीज़ें पसंद नहीं आएंगी, या तो फिर उसको समझ नहीं आ रहा होगा कि बायोमेट्रिक है क्या। दरअसल बायोमेट्रिक आप उसमें भी लिमिट दी है, टाइम दिया था शायद 9 से या 9:30 बजे तक ही आपका समय था। आधे घंटे में आपको 9 से 9:30 बजे के बीच में केंद्र पर पहुंच करके
आपको अपना जो पहचान वगैरह वो दर्ज करानी है, डेली की डेली बायोमेट्रिक की जाएगी। अंगूठा लगाना होगा तो अंगूठा लगाएंगी, नहीं तो फेस आईडी वगैरह स्कैनर होगा तो वो होगा। तो अगर ये सुविधाएं आपके केंद्रों पर उपलब्ध होंगी, आपके वहाँ के जो माध्यमिक विद्यालय वाले हैं, तो अगर ऐसा होगा तो ये आप आगे देखने को मिलेगा। दरअसल उसी बात को लेकर के हमारी बहन की ये सोच थी, जो बहुत अच्छी है, सकारात्मक है। और इससे क्या होगा, इससे बहुत कुछ होगा, डेली के डेली लोग जाएंगे। दरअसल इससे जो हमारी आम आंगनबाड़ी बहनें, उनको फर्क नहीं पड़ने वाला है, वो तो अपनी ड्यूटी डेली दे रही थी, अच्छे से दे रही थी, तो उन पर असर नहीं होगा। सांच को आँच नहीं, और जैसे सत्य जो अपना काम अच्छे से कर रहा है, उन लोगों को कोई परेशानी होने वाली ही नहीं है। दूसरी बात, परेशानी उनको होगी जो महीनों तक केंद्र नहीं खोलती हैं। दरअसल उन पर किसी न किसी संगठन या किसी न किसी संगठन वाले नहीं कहते कि आप केंद्र ना खोलें, वो कहते हैं अपना केंद्र अच्छे से चलाएं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका सरकार या प्रशासन में कहीं तक पहुंच होती है, तो वो ऐसे लोग केंद्र खोलने नहीं जाते। दरअसल उन लोगों के लिए परेशानी जरूर खड़ी हो सकती है, उनको जाना पड़ेगा। फिर भी ये जुगाड़ का जमाना है, यहाँ पे कोई सरकार अगर कुछ अच्छा काम लेकर के आती तो उसके लिए सिस्टम और जुगाड़ सब ऑटोमेटिक चला दिया जाता है। क्योंकि डेली का काम सोचेंगे क्यों करेंगे, और इससे परेशानी सोचेंगे बहुत ज़्यादा होगी, तो इसके लिए कोई ना कोई वो हल निकाल लेते हैं लोग। दरअसल यही हमारा समाज है, और इसी कारण जो है बदलाव नहीं देखने को मिल पाते हैं। यहाँ पे अनिल जी का मैसेज लगा है, उनका कहना है, सुधांशु पटेल जी नमस्कार भाई, हमारे जनपद शाहजहांपुर की ब्लॉक मिर्जापुर में आज दिनांक 5 अप्रैल 2019 को खाता चेक करवाने में पता चला कि अभी कोई मानदेय नहीं आया। जैसा कि आप बता रहे हैं कि निदेशालय जिससे जो मानदेय डल चुका है, ये तमाम चीज़ें हमने बताई थी। दरअसल उनको बता दूं कि मानदेय डल चुका है, साइमा बहन ने कह दिया है तो वो झूठ नहीं बोलेंगी। मानदेय डल चुका है आपका। 1 से 4 तक बैंक लेन देन नहीं करती हैं भाई, मैं 50 बार कहूँ या 100 बार कहूँ, बहुत से भाई जानते हैं। या आप 1 से 4 के बीच, आप 5 तारीख को गए हैं तब आपको लगा है कि वहाँ पे लेन देन हो रहा है। इनका कहना है कि क्लोजिंग से उनको कोई मतलब नहीं है, पैसा आना होगा तो आ जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है, क्लोजिंग से बहुत कुछ मतलब होता है। नया वर्ष जो सत्र शुरू होता है उस टाइम पर बैंकों पर बहुत ज़्यादा कार्य होता है। ऐसे में अभी जो 4 तारीख से 1 से 4 के बीच जो बहनें गई होंगी, उनसे पूछना, बहुत सी ऐसी बैंकें हैं जहाँ पे पासबुक वगैरह उनमें एंट्री नहीं करवा पाई हैं, वो पासबुक लगाती हैं तो एंट्री वगैरह के लिए उनको भेज दिया गया घर कि जाइए, अभी नहीं, 4-5 दिन बाद आना। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना काम का बोझ उन पर बढ़ता चला जाता है। इटावा से ये थे, बायोमेट्रिक को लेकर के खासकर सुविधा उपलब्ध अभी हुई है, लेकिन आने वाले समय में अन्य जो हमारे ज़िले हैं, हो सकता है वहाँ पे भी देखने को मिल जाए। दरअसल जो माध्यमिक विद्यालय हैं वहाँ पे बेसिक शिक्षा की तरफ से ऐसे चीज़ें भेजी जा चुकी हैं, नोटिस जारी किए जा चुके हैं। तो आने वाले समय में हर जगह बायोमेट्रिक आपको देखने को मिलेगी, और उसके लिए आप लोग तैयार रहेंगे मेरे ख्याल से, क्योंकि आप लोग अगर अपना काम अच्छे से कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से कोई हमारी बहनों को दिक्कत होने वाली ही नहीं है।